नमस्कार दर्शक बंधु सत्यम ओडिशा आपको स्वागत। आसतु जानिबा आज दिन गोटे बड़ खबर। राज्य को फेरुची शीत। चलित वर्ष शीत विलंब आसी शीघ्र चली जाइथिला। राज्य को फेरुची एबे शीत आगामी 24 घंटा मध्य राज्यर आभ्यंतरीण ओडिशा विभिन्न स्थान में अनुभूत हेलानी ठंडा। उत्तर पश्चिम दिगरु राज्य मध्य को प्रवेश करुछि शुष्क ठंडा वायु। यार प्रभाव में 2 ରୁ 3 डिग्री सेल्सियस कमुछि राति तापमात्रा। किछि स्थान में शीत अनुभूत हेउछि। आसंता 2 ରୁ 3 दिन मध्य 3 ରୁ 4 डिग्री सेल्सियस कमिब राति तापमात्रा। चलित वर्ष राज्य को शीत विलंबित आसी शीघ्र चली जाइथिला। एथर शीतर अवधि कम रहिबो। अक्टोबर ରୁ नवेम्बर बात्यार मास होइथिबारु बेले बेले विभिन्न पाणीपाग नियामक नहीं आर्द्रतार मात्रा अधिक रहुछि, जेउथिबे वर्तमान भी गुळुगुळी अनुभूत हेउछि। सारा राज्य रे शीत विलंब आसीबो बोली पूर्वानुमान करछि पाणीपाग विभाग। आज भी खबरटी एतिकी थिला। जदि वीडियोटी भल लागिले वीडियोटी को लाइक दियंतु। चैनल को नथिले एबे ही चैनल को सब्सक्राइब करके रखि थांतु। एई बरिका गुरुत्वपूर्ण खबर पाइबा पई। ब्यूरो रिपोर्ट सत्यम ओडिशा।